ऊपर गए नहीं उड़ो था उड़ने चाहिए और सबसे नीचे कृपया ध्यान दीजिए, सीट बेल्ट साइन ऑफ कर दिया गया है, लेकिन आप अपनी सुरक्षा के लिए अपनी कुर्सी की पेटी बांधे रखें। स्वास्थ्य स्थिति को ध्यान में रखते हुए कृपया नियमित रूप से हाथों को सैनिटाइज करें, फेस मास्क और फेस शील्ड को फ्लाइट के दौरान ना उतारें और पर्याप्त दूरी बनाए रखने के लिए आयल में और शौचालय के पास ना खड़े हों। टिफिन टाइम सेवा अब आरंभ होगी। आपकी सुरक्षा को ध्यान रखते हुए सदैव स्वच्छता नियमों के साथ जलपान आपके लिए पैक कराए गए हैं।